तो जय घोड़े बाबा की। तो गाइस यार फाइनली हम आ चुके हैं हमारी एवियरी पर। इधर आप देख सकते हैं दोनों लायक अभी तक सो रहे हैं और ये ना यहाँ सोते सोते कबूतरों को देख रहे हैं। और अंदर चल के हमने देखा तो हमारे दोनों पैरट यहाँ पे बैठे हैं, अभी है ना इनको खाना खिलाते हैं। तो सबसे पहले हमने ना इसको निकाल के केज पे बिठा दिया और है ना भागता हुआ मेरे पास आ गया। फिर इसको और इन दोनों को हमने खिलाई टमाटर और फिर हमने ना इसको वापस चेक किया। इसलिए ना चेक करने के लिए मैं इसको दूर बिठा के आ गया, लेकिन है ना पीछे पीछे ही हमारे पास आ गया। और इधर हम चलते हैं दूसरी साइड हमारे कबूतर लौट पर। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला कबूतर वही है जो कल घूम रहा था, मतलब उड़ते उड़ते। इसको हमने पकड़ लिया था। फिर गई यार एक एक करके सभी कबूतर केज में ना अपने आप चले गए। फिर है ना हमने गेट भी लगा दिया था। और गाइस यार आज के ब्लॉग में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे कल के ब्लॉग।